ओम त्र्यंबकं यजामहे सुगंधिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिव वंदना मृत्युर्मोक्ष्यमामृतात्। आज सोमवार है। प्रत्येक 9 राशि वालों से अनुरोध है कि आज के दिन आप कम से कम सोने से पहले 108 बार ओम काल भैरवाय नमः इस मंत्र का उपयोग करें, क्योंकि अगले 2 साल काल भैरव और बटुक भैरव के हैं। काल भैरव और बटुक भैरव की आराधना करने से आपके जीवन में जादू टोना, किसी तरह का अपवाद, कोई बुरी नजर कभी नहीं लगेगी। इसलिए काल भैरव और बटुक भैरव की पूजा रोज करें और ओम नमो शिवाय जरूर पढ़ें। ओम काल भैरवाय नमः। और इसी साल आप वाराणसी में जाकर काल भैरव के दर्शन जरूर करें। ओम नमो शिवाय। और आगे की सारी भविष्यवाणियां या हमारे रील देखने के लिए लॉग इन करिए हमारे इंस्टाग्राम को, फेसबुक को। धन्यवाद।